କହିଛେ। ତେଣୁ ଏଠି ପୂର୍ବପକ୍ଷ ମାନଙ୍କର ଯୁକ୍ତି, ଏଠି ପୂର୍ବପକ୍ଷ ଅଲଗା ବା ପୂର୍ବପକ୍ଷଟା ଅଲଗା ଭାବରେ ନାହିଁ ପିଲାମାନେ, ଏଠି କ'ଣ ହେଇଛି ନା, ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ପିଲେ ଟିକେ ମୁଁ ଆସୁଛି। ହଁ, ଏଠି ସେ କ'ଣ କହୁଛନ୍ତି ଯେ ପୂର୍ବପକ୍ଷ ଓ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ପକ୍ଷ ଏମିତି ପାରସ୍ପରିକ ଯୁକ୍ତି, ଯେମିତି ବାଦ ବିବାଦ ପ୍ରତିଯୋଗିତା ଯେମିତି ହୁଏ ନା, ସେମିତି ଭାବରେ ଏଠି କରାହେଇଛି। କ'ଣ କରାହେଇଛି, କାଲି ଆମେ ଅଳ୍ପ ଟିକେ ପଢ଼ିଥିଲେ ଅହିର୍ ବୁଦ୍ଧନୀୟ ମନ୍ତ୍ରର ଯୋଉ ଯୋଉ ଜୟମିନୀ ନ୍ୟାୟ ମାଳାର ଯୋଉ ଶ୍ଳୋକ ଅଛି, ଅହି ବୁଦ୍ଧନୀୟ ମନ୍ତ୍ର ମ ଇତି ମନ୍ତ୍ର ସେଲକ୍ଷଣ ନାସ୍ତି ଅସ୍ତି ବା ଅସ୍ୟ ନାସ୍ତି ଏତତ୍ ଅବ୍ୟାପ୍ତ ଦେହେ ଅବାରଣାତ୍। ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଆଦିର କହିଲା ମାନେ ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଏବଂ ଅତିବ୍ୟାପ୍ତି ଆଦିର ବାରଣ ହେଇପାରୁ ନଥିବାରୁ, ତା ମାନେ ଏ ମନ୍ତ୍ର ଲକ୍ଷଣରେ ଅବ୍ୟାପ୍ତି, ଏ ଯୋଉ ଏଠି ଅଛି ଯୋଉ ମନ୍ତ୍ର ଶବ୍ଦ, ଏ ମନ୍ତ୍ର ଶବ୍ଦଟାର ଅର୍ଥ କ'ଣ, ଏହା ହିଁ ପ୍ରଶ୍ନ ପ୍ରକୃତରେ, ଏହା ହିଁ ଆମର ସଂଶୟ। ତ ଏ ମନ୍ତ୍ର ଶବ୍ଦରେ ମନ୍ତ୍ରର ଲକ୍ଷଣ ଅଛି କି ନାହିଁ, ହେଲା, ଅହେ ବୁଦ୍ଧନୀୟ ମନ୍ତ୍ର ମେ ଗୋପାୟ, ଏଇ ବାକ୍ୟାଂଶରେ ମନ୍ତ୍ରାଂଶରେ ଯେଉଁ ମନ୍ତ୍ର ପଦ ବ୍ୟବହାର କରାଯାଇଛି, ଏଇ ମନ୍ତ୍ର ପଦରେ ମନ୍ତ୍ର ଲକ୍ଷଣ ଘଟିତ ହଉଛି ଘଟିନା ଘଟିତ ହଉନାହିଁ, ଏଇ ହଉଛି ଆମର ଏଠି ପ୍ରଶ୍ନ। ତେବେ ଯଦି ଘଟିତ ହବ, ତାହେଲେ ପୂର୍ବ ପକ୍ଷ ମାନେ କହୁଛନ୍ତି ନା ଘଟିତ ହବ ନାହିଁ, କାହିଁକି ଏଥିରେ ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଏବଂ ଅତିବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷ ରହିଛି। ଅବ୍ୟାପ୍ତି ମାନେ ଯାହା ମନ୍ତ୍ର ସେଠିକି ଏଇ ଡେଫିନେସନ ଯାଉନି ବା ସେ ଡେଫିନେସନ ତାକୁ କଭର କରୁନି ବା ତାର ପରିସରଭୁକ୍ତ କରୁନି, ଏବଂ ଅତିବ୍ୟାପ୍ତି କ'ଣ, ଯାହା ମନ୍ତ୍ର ନୁହେଁ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ନିଜର ପରିସର ଭିତରକୁ ଆଣୁଛି। ତେଣୁ ଏଇଟା ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଏବଂ ଅତିବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷ। କିନ୍ତୁ ସିଦ୍ଧାନ୍ତ ପକ୍ଷ ମାନଙ୍କର ମତ ହେଲା, ଯାଜ୍ଞିକାନଂ ସମାଖ୍ୟାନଂ ଲକ୍ଷଣଂ ଦୋଷ ବର୍ଜିତମ୍, ଯାଜ୍ଞିକ ମାନେ ଯାହାକୁ ଯେଉଁ ନାମ ଦେଇଛନ୍ତି, ଯାହାକୁ ମନ୍ତ୍ର ବୋଲି କହିଛନ୍ତି, ତାହା ହିଁ ସେଇ ଲକ୍ଷଣ ହିଁ ମନ୍ତ୍ରର ଲକ୍ଷଣ ଏବଂ ତାହା ସର୍ବଥା ଦୋଷ ବର୍ଜିତ। ତେ ଅନୁଷ୍ଠାନ ସ୍ମାରକ ଆଦୌ ତେ ନାମ ତେ ମନ୍ତ୍ରାଃ ଅନୁଷ୍ଠାନ ସ୍ମାରକାଃ ଆଦୌ ଏବ ମନ୍ତ୍ର ଶବ୍ଦଂ ପ୍ରଯୁଞ୍ଜତେ। ତେଣୁ ପ୍ରଥମରେ ଯେଉଁ ମନ୍ତ୍ର ଶବ୍ଦ ମାନେ ମନ୍ତ୍ର ବୋଲି ଆମେ ଯାହାକୁ ପ୍ରଥମେ କହିଛେ, ତାହା ହିଁ ମନ୍ତ୍ର ହିଁ ଅଟେ ବୋଲି ଏ କଥାକୁ ଏଠି କହୁଛନ୍ତି। ଦେଖ ଆଧାନେ ଇଦମ୍ ଆବ୍ନାୟତେ, ଏଇ ଯୋଉ ମନ୍ତ୍ର ପଢା ଅହେର୍ ବଧନୀୟ ମନ୍ତ୍ର ମେ ଗୋପାୟ, ଗୋପାୟ ନାମ କ'ଣ ପିଲାମାନେ, ଗୋପାୟ ଶବ୍ଦସ୍ୟ କହ ଅର୍ଥ, ଗୁପ୍ ରକ୍ଷଣେ, ଧାତୁ ହଉଛି ଗୁପ୍ ରକ୍ଷଣେ, ଗୋପାୟ ନାମ ରକ୍ଷଣାୟ, ହେଲା ରକ୍ଷଣାୟ। ତ ଆଧାନେ ଇଦମ୍ ମନ୍ତ୍ର ଆମ୍ନାୟତେ, ଆଧାନ ପ୍ରସଙ୍ଗରେ ଏଇ ମନ୍ତ୍ର ପାଠ କରାଯାଇଛି, ଅହେ ବୁଦ୍ଧନୀୟ ମନ୍ତ୍ର ମେ ଗୋପାୟ, ତୈତ୍ରିୟ ବ୍ରାହ୍ମଣର ବାକ୍ୟ। ତତ୍ର ମନ୍ତ୍ରସ୍ୟ ଲକ୍ଷଣ ନାସ୍ତି ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଅତିବ୍ୟାପ୍ତେ ବ୍ୟାପ୍ତୟୋଃ ବାରୟିତୁମ୍ ଅଶକ୍ୟତ୍ୱାତ୍, ଏଠି ମନ୍ତ୍ରର ଲକ୍ଷଣ ତୁମେ କରିପାରିବ ନାହିଁ, କାରଣ ଏଠି ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଏବଂ ଅତିବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷକୁ ତୁମେ ବାରଣ କରିପାରୁ ନଥିବାରୁ, ହେତୁ ଅର୍ଥେ ପଞ୍ଚମୀ। ତାପରେ ବିହିତାର୍ଥ ଅଭିଧାୟକ ମନ୍ତ୍ର, ହେଲା ବିହିତାର୍ଥ ଅଭିଧାୟକ ମାନେ ଯାହା ବିହିତ ହେଇଛି, ବିହିତ ମାନେ ଯାହା ବିଧିରେ କୁହାଯାଇଛି ତାକୁ ଆମେ ବିହିତ ବିଧାନ ବୋଲି ଆମେ ଏହାକୁ ହିଁ ତ କହିଥାନ୍ତି। ତେଣୁ ସେ କହୁଛନ୍ତି ବିହିତାର୍ଥ ଅଭିଧାୟକ ମନ୍ତ୍ର, ବିଧି ଯାହା କହୁଛି ତାହାକୁ ଅଭିଧାନ ନାମ କଥନ ଯିଏ କରୁଛି ସେଇଟା ହଉଛି ମନ୍ତ୍ର, ମାନେ ଆମେ ବିଧିରେ ଯାହା କହିବା ତାହା ହିଁ ମନ୍ତ୍ର କହୁଛି, କାରଣ ଆଗେ ମନ୍ତ୍ର ନାହିଁ, ତାପରେ ତ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାକ୍ୟର ବିଧି କୁହାଯିବ। ଇଦନ୍ତେ ବସନ୍ତାୟ କପିଞ୍ଜଲନ୍ କପିଞ୍ଜଲାନ୍ ଆଲଭେତ, ଏଇଟା ଗୋଟେ ବାକ୍ୟ ପିଲେ, ଏଇଟା ବିଧି ବାକ୍ୟ, କୋଉଠି ପଢା ହେଇଛି, ବାଜସେନୀ ସଂହିତାର ମନ୍ତ୍ର। ସେ କହୁଛନ୍ତି ବସନ୍ତାୟ କପିଞ୍ଜନାନ୍ ଆଲଭେତ, ଆଲୋଭନ କରିବ, ହେଲେ ଆଲୋଭନ କରିବ ମାନେ ତ ଆର ଅର୍ଥ ସେ କହୁନାହାନ୍ତି, ବସନ୍ତାୟ ବସନ୍ତ ଋତୁ ନିମିତ୍ତ କପିଞ୍ଜଲାନ୍, କପିଞ୍ଜଲ ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥ ହଉଛି କପିଞ୍ଜଳ ନାମକ ଗୋଟେ ଚଢ଼େଇ, ଯାହାକୁ ତୁମେ କଜଳପାତି କହୁନ, ସେ କଜଳପାତି ଚଢ଼େଇକୁ କପିଞ୍ଜଳ ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ତ କପିଞ୍ଜଳାନ୍ ଆଲୋଭେତ, ବସନ୍ତ ଋତୁରେ ଋତୁ ନିମିତ୍ତ ବା ବସନ୍ତ ଋତୁକୁ ଉପଲକ୍ଷଣ କରି ବସନ୍ତ ଋତୁ ପାଇଁକା, ହଁ, ତ କପିଞ୍ଜଳ ପକ୍ଷୀକୁ ଆଲୋଭନ କରିବ, ଆଲୋଭନ କରିବ ମାନେ ତୁମେ ଯାହା ଜାଣିଛ ଶ୍ୱାସ ପ୍ରଶ୍ୱାସ ରୋଧ କରି ତାକୁ ଯଜ୍ଞରେ ଯୋଉ ବଳି ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଆଉ କ'ଣ। ତ ବାଜସେନୀ ସଂହିତାରେ ଇତ୍ୟସ୍ୟ ମନ୍ତ୍ରସ୍ୟ ବିଧି ରୂପତ୍ୱାତ୍ ଅବ୍ୟାପ୍ତି, ଏଇ ମନ୍ତ୍ରଟା ଏଇଟା ଗୋଟେ ବିଧି, ଏହା ଏକ ମନ୍ତ୍ର, ବୁଝିପାରୁଛ, ମନ୍ତ୍ର ଦେଖ ସଂହିତାରେ ପାଠ କରାଯାଇଛି, ଏହା ମନ୍ତ୍ର ଅଟେ। ତ ବିଧି ରୂପତ୍ୱାତ୍ ଏଇଟା ଗୋଟେ, କିନ୍ତୁ ବିଧି ଆଲୋଭେତ, ଆଲୋଭେତ କରିବା ଉଚିତ, ବିଧିଲିଙ୍ଗ ଲକାରର ପ୍ରୟୋଗ ହେଇଛି, ତେଣୁ ବିଧି ରୂପତ୍ୱାତ୍ ଏଠି ମନ୍ତ୍ରର ଲକ୍ଷଣ ସାଙ୍ଗରେ ଘଟିତ ହଉନି, ଏଟା ତେଣୁ ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷ, ମାନେ ଏଇଟା ମନ୍ତ୍ର କିନ୍ତୁ ଆକୁ ମନ୍ତ୍ରର ପରିସରଭୁକ୍ତ କରାଯାଉ ନାହିଁ, ତେଣୁ ଏଠି ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷ ହେଲା। ତେଣୁ ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷ ଦୋଷସ୍ୟ ଉଦାହରଣ ବୋଲି ଲେଖିବ, ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷସ୍ୟ ଉଦାହରଣ ଲେଖ ଏଠି, ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷସ୍ୟ ଉଦାହରଣ, ଅବ୍ୟାପ୍ତି ଦୋଷସ୍ୟ, ଆଜି କେମିତି ମୋର
आज आसुचे भिडियो मुझे देखुचे से अव्याप्ति दोष से उदाहरण उदाहरण अव्याप्ति दोष उदाहरण होला ये उदाहरण दब पिंजलान अच्छा वसंताय कपिंजलन आलभेत वसंताय कपिंजलन आलभेत कपिंजलन आलभेत बहुवचनांत अछि आलभेत संधि विच्छेद करके लिखुचि पले किंतु मंत्र रे एठी मंत्र केंद्र संधि विच्छित विच्छिन्न हे लिखा जाए नाही किंतु तुमरा बुझिबा पई मो संधि विच्छेद करके लिखुजे चौबीस अध्याय रे अछि अच्छा इत्यस्य मंत्रस्य अत्र अत्र अव्याप्ति अत्र अव्याप्ति दोषः बोली कहि परिव अत्र अव्याप्ति दोषः अव्याप्ति दोषः अव्याप्ति दोष तो ऊपर लिखि जाओ पण आव कहिया किछ दरकार नै तनो अत्र अव्याप्ति दोषः मनन हेतुः मंत्रः इत्युक्ते ब्राह्मणी अतिव्याप्तिः तुमे कहिले मंत्र शब्दर डेफिनेशन सॉरी निर्वचन कोन पिला माने निरुक्तरे पढिच मंत्रर निर्वचन कोन मंत्रः डैश निरुक्त रे पढिच मंत्रः जत काम रुसिर जस्य सेडा मंत्र सेडा नो सेडा नो मंत्रः डैश मननात मंत्र मनन मंत्रः मननात बोली निरुक्त रे कह है जे तणो एठी से को मनन करिवा जोटा मनन करूछ हमर जहा चिंता रा विषय हमर गभीर ध्यान रा विषय जोटा सेडा होछ मंत्र हमर ऋषि मानंकर जहा ध्यान रा विषय चिंतार विषय ता ही मंत्र अच्छा तुम्हें कौन ब्राह्मण वाक्य मान को किए मनन करमें कह ब्राह्मण वाक्य मनन करा कराई कि ब्राह्मण वाक्य को मनन करने कौटी कहुई कि अरे हाँ कि नहीं ना तबे तुम्हें ब्राह्मण को मंत्र मंत्र ब्राह्मण वेद बोली नामकरण कर दौ है मंत्र ब्राह्मण यो वेद नाम ध्येयं बोली कह तबे ब्राह्मण रेमती हम अतिव्याप्ति दोष हूँ तुम्हें वेद को जी मंत्र ताने कौन मंत्र इक्वाल टू ब्राह्मण ये डेफिनेशन हिसाब से आम जदि आम विश्लेषण करवा वाक्य विश्लेषण करवा मंत्र इक्वाल टू ब्राह्मण ताल ही वेद ताल एक कमी संभव है जहाँ मनन योग्य नुहे तुम्हें मननात मंत्र बोली कहल कि ब्राह्मण वाक्य मनन योग्य नुहे कमती मंत्र है प्रश्नवाची तेणु यह अतिव्याप्ति दोष है ब्राह्मण ये प्रकार लिखि पार अतिव्याप्ति दोष से उदाहरण अतिव्याप्ति दोष से उदाहरण अतिव्याप्ति दोष उदाहरण है मननात मंत्र मननात मंत्र इति लक्षण से इति लक्षण से अघटिते पी ए लक्षण से घटित हो अघटिते अपि ब्राह्मण वाक्यानां ब्राह्मण वाक्यानां वेदस्य ब्राह्मण वाक्यानां वेद संज्ञा अतिव्याप्ति कह ब्राह्मण को वेद कहवाटा को से कहते अतिव्याप्ति दोष युक्त बोली क्या देखा एवं असी पदांत अच्छा मंत्र शब्द से बहिटा कड़े गले से बही बहुत सुंदर जैमिने न्यायमाला विस्तर में मंत्र क्या कहवा आम डेफिनेशन दि जा मिलूनी से बही एवं कौटे अच्छे डेरी हे हम पढ़ा मुदेवि तुमको श्लोकटा मोर मन ना से खोजु थी तेज ठीक अच्छे कि कथा वस्तु तो मोर मन अच्छी असी लगे तम लगे
उत्तम पुरुष क्रियापद लगी अरे श्लोक दि कोठी दिया जाए थिला नामधेय प्रकरण र प्रथम फास्ट अधिकरण रे ही अछि तो देख पाइलो जदि पढ़ काली अछि परीक्षा सेटा तमरो एवं अस्सी पदांतः मंत्रः अस्सी पद जहार अंतरे अछि अस्सी यदि पद क्रिया पद अछि ताले कर्तृपद कौन हबो पिले अरे क्रिया पद अस्सी अछि कर्तृपद कौन हबो हाँ तुम हम अस्सी पदांत मंत्र उत्तम कह किए किए मंत्र ही परंदे एवं अस्सी पदांत मंत्र उत्तम पुरुषांत मंत्र उत्तम पुरुष अंतरे जहर अच्छी तम उत्तम पुरुष क्रियापद अंतरे जोड़ी अच्छी इत्यादि लक्षण परस्परम अव्याप्ति ही इति चेत यही कथा गुड़ाक तुम अव्याप्ति कहीपर जी कह कौन ना ना समाधान कौन एवं ना मंत्र डेफिनेशन गोटी गोटी करके जो लिखी पार एटे लेखा भी है गोटी गोटी करके आग को मंत्र मंत्र नाम ताको लिखिब अस्सी पदांत गोटे लाइन लिखिदेव से अस्सी पदांत तापरे उत्तम पुरुषांत से जहा जहा से कहुच उत्तम पुरुषांत ना अस्सी पदांत उत्तम पुरुषांत तापरे से कहते देख मेवम ना मा एवं मेवम ना एभले हुए नहीं कहीं ना जागिक समाख्यान से निर्दोष लक्षणत्वात् जागिक माने जहाँ समाख्यान नाम कथन धाम अभिधान कर मंत्र बोली ताहा सर्वथा दोष रहित अटे तमने से मंत्र कौन से जानते प्रयोग करेणु से मंत्र कहले कौन तच्च समाख्यानम अनुष्ठान स्मारकादिनं मंत्रत्वं गमयति समाख्यान नाम अनुष्ठान करिबा को जे स्मरण करे थाए अनुष्ठान करिबा को कहिले जागानुष्ठान विविध जागानुष्ठान करिबा को जेउ वाक्य स्मरण करे थांति से माने होछंती मंत्र रूप्रथस्व इत्यादयः अनुष्ठान स्मारकाः हला अनुष्ठान स्मारकाः एठी गोटी गोटी करके मंत्र उत्तम इत्यादयः सेठी इत्यादयः कर दबो तमे कोन कोन अछि सेटा वाक्यटा लेखिकी पूरा कर इत्यादय मु करके छाड़ी दौ तुम पूरा कर वही देखिकिना इत्यादय मंत्र क्या कह गोटी गोटी करके लिख ये गोटे उरु प्रथस्व लिखाई लिखिब उरु प्रथस्व मंत्र नंबर पकेब मुनी तुम पूरा कर उरु प्रथस्व इति अनुष्ठान इति अनुष्ठान स्मारक एटा अनुष्ठान कौन कर स्मरण कर दौर अनुष्ठान स्मारक अयम मंत्र से स्मारक पुंगलिंग प्रयोग होती पुंगलिंग हमारे कौन सी यथार्थता ना अग्नि मिले पुरोहित स्तुति फरक कम्प्लीटली अग्नि अग्नि मिले पुरोहित अग्नि मिले पुरोहित मंत्र नंबर पकेब मु लिखुनी तुम कर अग्नि मिले पुरोहित इति स्तुति स्तुति रूपम एक वचन रुचे से प्रकार इति स्तुति रूप कहीं मंत्र इति स्तुति रूप अग्नि मिले पुरोहित इति स्तुति रूप इसे त्वा शब्द भी अंतर थी कहुई आमर से जो डेफिनेशन अच्छे से श्लोकटा लिखिपारे भल पे से श्लोकटा जैमिनी से बनायमाला विस्तर रू लिखिनब तो इसे त्वा एटा कौटी अच्छे ये मंत्र आम कौटी अच्छे इसे त्वा ऊर्जे त्वा प्रतिदिन पढ़ु तुम्हें अरे मंत्र किंतु माध्यान दिन प्रथम मंत्र कह पर्टिकुलर हुआ माध्यान दिन प्रथम मंत्र हाँ प्रथम प्रथम अध्याय प्रथम मंत्र है यहाँ होची इति त्वांतः त्व शब्द अंतरे अच्छी इति त्वांतः बुझेला तापर देख मंत्र केते प्रकार देख जितेटा आम लिखुचे उदाहरण सेते प्रकार अग्न आया ही वीतये यहाँ कौटी अच्छे मंत्र अग्न आया ही वीतये
हरे मंत्र पढ़ुच प्रतिदिन अग्न आया ही वीतए ये मंत्र प्रतिदिन प्रार्थना रे पढ़ुच को मंत्र एटा कोठी अछि काई पढ़ुच प्रार्थना रे कोठी अछि को वेदर मंत्र मो से कथा पचर छी आज पर्यंत 2 वर्ष धरी प्रार्थना बोलु छै एटा कोठी अछि काहे कि बोलु छै प्रार्थना को अग्न आया ही वीतए प्रथम मंत्र को तुम्हें सेटा कहि पर ना बसछ एथिरे मते चिड़ी मिड़ी तुमको 2 वर्ष हो गला नी अग्न आया ही वीतए अग्न आया ही वीतए रो अर्थ कोन के कहि परिबो अग्न आया ही वीतए अग्न वीतए आया ही तार जदि अन्वय करिवो एया होछि तार अन्वय अग्न हे अग्न हे अग्ने ता माने आ अछि ग्नेर एकार लोप होइछि हे अग्ने वीतए आया ही नाम कोन तार अर्थ कोन आरो हां वीतए शब्दर अर्थ कोन धनाय ज्ञानाय बावली किना अर्थ होइछि हैला धन निमित्त अथवा ज्ञान निमित्त हे अग्नि तुम आस कौटिक आसब ना यज्ञ वेद को आस तो इत्यादय आमंत्रण मंत्र आमंत्रित हेले भी इति आमंत्रण मंत्र आमंत्रण मंत्र आमंत्रण अर्थ रे भी जहाँ व्यवहार हुए ताको आमे मंत्र कहिबा तापरे मंत्र कह को कहिबा तापरे कह जाउछि अग्नित अग्निन विहर प्रैष मंत्र प्रैष रूप जोटा सेटा भी मंत्र जीव अग्नि रो अग्नि को प्राणायन कर तो एक कथा में पढ़ीचे अग्नित अग्नित अग्निम तब मैं संधि विच्छेद करके पढ़ूंगी ना हले तुम्हें ताको बाला तला करियो अग्नित अग्निन विहर अग्निन विहर हाँ ये होची ताको मंत्र नंबर समय सब जगह लिखिबो इति प्रैष मंत्र है प्रैष मंत्र किए पाठ करती अधर्जु पाठ करती अग्नित अग्निम विहर तापर अच्छी अध अधस्थित आसित उपरीषित आसित हाँ एटा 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 को सुक्तर मंत्र एटा को सुक्तर मंत्र सोवन अधस्थित आसित उपरीषित आशित अधः शित आसित उपरि शित आसित अधः शित आसित उपरि शित आसित आसित एठी आमे प्लुत स्वर र अधस्वित आसित जो प्लुत स्वर र उच्चारण होची ऋग्वेद रे संपूर्ण ऋग्वेद रे मात्र तीनटा प्लुत उच्चारण स्थान एठी दुटा उच्चारण स्थान अछि अन्यत्र आ गोटे अछि ए कथा आमे पढिला बेले रूप प्रतिशाखा पढिला बेले आमे ए विषय आलोचना करिचे तो अधस्थित आसित इत्यादय विचार रूपा माने सी ऊर्ध्व देश रे अछंती ना अधो देश रे अछंती कि परम पुरुष परम सत्ता सत्ता बोली से एकमात्र तत्व विद्यमान थिला सृष्टि रो प्राग अवस्था रो वर्णन जतले करा जाय छी से संपर्क रे चर्चा करा जाय छी तमे ताको नंबर लिखिबो इति विचार रूपः तावि मंत्र हबो इति विचार रूपः मंत्र कहा कहा को कहुचे आमे को श्लोक रे आधार रे जैमिनीकर न्याय माला रे श्लोक रे आधार रे एक कथा कहुचंती तापरे पुणी अंबि अंबिके अंबाळिके न मा नयति कश्चन हैला एटा संबोधन करके तैतिरीय संहितार मंत्र एठी परिवेदन रूपा परिवेदन शब्द रो अर्थ कोन निरुक्त पढ़ला बेले मु कहि छी अंबि ग्लानी ग्लानी सोबनम अंबि अंबिके अंबाळिके अंबाळिके न मा नयति कश्चन न मा नयति कश्चन एठी दुख परिवेदना ग्लानी ए विषय रे कह जाय छी इति परिवेदन रूपः इति परिवेदन रूपः एवि मंत्र पृच्छामि त्वा परमंतं पृथिव्याः इति प्रश्न प्रश्न करथुबा माने तमको पच्चरु छी एटा कोन बोली केना तो एठी प्रश्न रूप हेले मध्य तहा भी मंत्र हबो पृच्छामि सेठी जहा कहै ताठो एठी अधिक अछि से जो श्लोक कथा मुझे तुमको कहूँ ताठ भी अधिक कथा कहते पृछामि त्वा परम अंतम पृथिव्या पृथ्वीर पर कौन अच्छी तुमको मुझे पचारूँ है
परम अंत पृथिव्या पृथ्वीर परे एवं पृथ्वीर अभ्यंतर रे कौन अच्छी मु तुमको पचारुची एटा होची प्रश्न रूप मध्य मंत्र अटे इति प्रश्न रूप मंत्र बोली भी लिखि परिव इति प्रश्न रूप एटा भी मंत्र रे जीव इत्यादय प्रश्न रूप वेदीम आहुः परमंत पृथिव्या उत्तर रूप प्रश्न यदि पचरा गला तार उत्तर भी कह जाउ थुबो कह जाइबो तले पृथ्वीटा गोटे वेदी अटे एक कथा से कहउछंती वेदीम आहुः वेदी बोली यहा को कह जाए पृथ्वी को परम अंतम पृथिव्या है ना परम अंत अंतम पृथिव्या परम वेदी पृथ्वी अटे यज्ञ पृथ्वी पृष्ठ रे जहा सब घटुची तहा यज्ञ रूप ही यज्ञ है तो यहाँ बृहत्तर यज्ञ अहरह चली कते प्रकार यज्ञ चली पृथ्वी पृष्ठ पृथ्वी रूपक वेदी उपरे मनुष्य जीवन यज्ञ एक संवत्सर वर्ष हो सी भी यज्ञ तो ये सब को यज्ञ बोली कही था उत्तर रूप उत्तर रूप एवं अन्यत अपि उदाहरण यही भाई अन्य उदाहरण दिया जाई पारे इद्रुसेसु अत्यंत विजातीयेषु समाख्यानमंतरेण नान्यः कश्चित् अनुगतः धर्मः अस्ति जस्य लक्षणत्वं उच्येत से कहते एगुड़ा सब विलक्षण कथा देख आमंत्रण जहाँ प्रेष मंत्र से नुहे विचार कथा भी से नुहे त्वांत कथा से नुहे असी लगे कथा से नुहे उत्तम पुरुष क्रियापद लगे कथा से नुहे सब गुड़ाक पृथक पृथक अलग भिन्न भिन्न कथा ये सब कि सब गुड़ाक जो अच्छे मानने ये सब एर आईदर आईदर गोटे भी थी भी आम मंत्र कह से कहते जे गोटे निर्दिष्ट लक्षण करवा तो ये सबको नहीं कि तो संभव नुहे तेणु समाख्यान कहले समाख्यान नाम नाम कथन जहाँ को मैंने जाज्ञिक मैंने मंत्र बोली आख्यान दे मंत्र बोली कथन कर मंत्र अटे यह ही मंत्रर लक्षण लक्षण से उपयोग पूर्वाचार्य ही दर्शित मंत्रर उपयोग कौटि कौटि होता है पूर्व आचार्य मैंने कहले ऋषि मैंने दर्शाई कही कौन ऋषय पदार्थानां नान्तं जानन्ति पृथक्वशः लक्षणेन तु सिद्धान्तानां अन्तं यान्ति विपश्चितः आर अर्थ कौन आम देखा तो ए कथा से कहते जे तो ऋषय भी पदार्थान ऋषि माने मध्य पदार्थ मानकर है कथा को सीठी कहते ऋषि माने पदार्थ मानकर पदार्थान माने पृथक पृथक पृथक्वशः पृथक पृथक पदार्थान ए प्रकार आपको अन्वय कले हम ऋषय अभी पृथक्वशः पदार्थान पृथक पृथक पदार्थ मानकर नान्तम जानती अंत मैंने तुम्हें देख गोटी गोटी करके गोटे संसार रे पृथ्वी रे जिते पदार्थ अच्छे सब गुड़ाक डेफिनेशन पृथक पृथक भाव में कले तो कौन हम शब्द अंत ही हम ना वाक्य मानक अंत ही हम ना तो पृथक पृथक रूप से गोटी गोटी करके वस्तु मानक अंत पर्यंत पहुँची पारि नहांती किंतु लक्षण तो सिद्धानंत जानती विपस्थित किंतु विपस्थित नाम विद्वांश विद्वांश लक्षण द्वारा ही पदार्थ मानकर नामकरण करी थांती माने आमे एक देख पृथ्वी रे हजारे माने केते केते प्रकार रो पदार्थ अच्छी एक जातीय समजातीय अच्छी विजातीय अच्छी हाँ तेणु समजातीय पदार्थ मानको किछि गोटे लक्षण करी के आमे तार समाता को समाविष्ट करंती ता भितरे ना कि सब पदार्थ को पृथ्वी रे जते पदार्थ अच्छे गोटे गोटे करके समस्त इंडिविजुअल तर डेफिनेशन करा जाए से कथा हमें ना मनुष्य जाति से जाति ग्रहण करा जाए व्यक्ति ग्रहण करा जाए आम से कथा पढ़ीचे जैमिन न्यायवाला विषय पद पदार्थ विचार आम करे यू कथापी से कहते जे तो ये तेणु जागिक विद्वान मान जहाँ को वाक्य जो वाक्य मान मंत्र कहले समाख्यान नाम नाम निर्देश है समाख्यान सामान आख्यान समाख्यान तो जहाँ को सामान गुणजुक्त व सामान किसी गोटे साम्यता थी जहाँ को से जो नामकरण कले अटे तस्मात् इदं लक्षणम् तस्मात् अभियुक्तानां मंत्रः अयम् इति समाख्यानम् लक्षणम् तेणु समाख्यान ही लक्षण अटे ये कथा को एठी कहा जाउची बोली एठी से कहिले हला समाख्यान ही लक्षण समाख्यान नाम कथन हला नाम कथन ही लक्षण अटे ये कथा को एठी कहा जाउची अष्टमाधिकरण मारचे अष्टमाधिकरण कोठे अष्टमाधिकरण द्वितीय अध्यायर प्रथम पादर अष्टम अधिकरण कहार जैमिनियन न्याय माळार
अष्टम अधिकरण आरचयति गला एटा गोटे प्रसंग किंतु से मंत्र लक्षण प्रसंग रे ही अछि एटा नास्ति एतत ब्राह्मणे इत्यत्र लक्षण विद्यते अथवा नास्ति यन्तो वेदभागाः इति क्लुप्तेः अभावतः मन्त्रश्च ब्राह्मणं चेति द्वौ भागौ तेन मन्त्रतः अन्यत् ब्राह्मणम् इति एतद् भवेत् ब्राह्मणलक्षणम् सेठी अर अर्थ मे नास्ति एतत् ब्राह्मण ब्राह्मणे इत्यत्र लक्षण विद्यते अथवा माने ब्राह्मणरे मन्त्रर लक्षणता घटित होउछि ना नहीं एहा होउछि एटि संशय हला तो नास्ति पूर्वपक्ष मान नहीं कहबे निश्चित भाव रे नास्ति इति नास्ति इयन्तो वेदभागः इयन्तः वेदभागः नाम इयन्तः ब्राह्मण वेदभागः अति क्लुप्तेः अभावतः एटि क्लुप्तिर अभाव अछि तो क्लुप्ति कहिले एकत्रीकरण जो क्लस्टर बोली कहती क्लुप्ति कहती एटि माने मंत्र भितरे ब्राह्मण आसुनी ना तेणु क्लुप्तिर अभाव रु तो एकत्रीकरण अभाव रु मंत्र माने ब्राह्मण नुहंती एक कथा पूर्वपक्षी मैंने कहले कि सिद्धांत पक्ष मैंने कौन कहते पूर्वपक्षी मैंने कहले मंत्र आर काठीपरिवे मंत्र ब्राह्मण कौन सामान कि सामान नुहति संहित भाग हूँ मंत्र एवं ब्राह्मण ग्रंथर जो भाग रही ही ब्राह्मण तो मंत्रश्च ब्राह्मणम चेती दौ भागौ तेन मंत्रतः मंत्र च ब्राह्मण च इति मंत्र एवं ब्राह्मण इति दौ भागौ मंत्रतः मंत्ररु ही हमें बुझुचे अन्यत् ब्राह्मणम् इत्येतत् भवेत् ब्राह्मण लक्षणम् आमे मंत्र कहिले आमे मंत्र मंत्र भाग ब्राह्मण भाग उभय को बुझुचे हला एक कथा से कहउचंती मंत्र भाग एवं ब्राह्मण भाग ये दुई दुई भाग मंत्रर लक्षण आमे करि सारले कोठी करि सारले एबे ए पूर्व रे करि सारले एवं ब्राह्मणर लक्षण अन्यत् भवति माने भिन्नम भवति अच्छा भिन्न कथाटा कौन ब्राह्मणर कथा एबे आको एबे आलोचना करबा बोली एठि से कहउचंती हला अन्वय लेख ब्राह्मणे एतत् लक्षणं नास्ति ब्राह्मणे एतत् लक्षणं नास्ति विद्यते अथवा विद्यते अथवा विद्यते इति संशयः इति संशयः क्लुप्तेः अभावतः क्लुप्तेः अभावतः इयन्तः इयन्तः ह्रस्वै इयन्तः वेदभागाः क्लुप्तेः अभावतः इयन्तः वेदभागाः नास्ति इति पूर्वपक्षः इति पूर्वपक्षः मन्त्रः च ब्राह्मणं च मन्त्रः च ब्राह्मणं च इति द्वौ भागौ इति तौ भागौ पूर्णच्छेद तेन मन्त्रतः अन्यत् ब्राह्मणं तेन मन्त्रतः अन्यत् ब्राह्मणं इति एतत् इति एतत् ब्राह्मणलक्षणं भवेत् इति एतत् ब्राह्मणलक्षणं भवेत् अर्थ लेखिबा ब्राह्मण भागे मंत्र लक्षणम् ब्राह्मण भागे
मंत्र लक्षणं घटितं भवति न वा, घटितं न भवति भवति वा, घटितं न भवति भवति वा, अथवा ब्राह्मणस्य किञ्चित् लक्षणं, ब्राह्मणस्य किञ्चित् लक्षणं नास्ति अस्ति वा, किञ्चित् लक्षणं नास्ति अस्ति वा इति संशयः। पूर्वपक्षानुसारं पूर्वपक्षानुसारं क्लुप्तेः एकत्रीकरणस्य अभावात्, एकत्रीकरणस्य वा अभावात्, क्लुप्तिर अर्थं मोडकिली क्लुप्तेः एकत्रीकरणस्य वा अभावात्, एकत्रीकरणस्य वा अभावात् ब्राह्मणभागः, ब्राह्मणभागस्य नास्ति लक्षणं, ब्राह्मणभागस्य नास्ति लक्षणं, नास्ति लक्षणं। परन्तु वेदस्य मन्त्रः तथा ब्राह्मणं, मन्त्रः तथा ब्राह्मणं इति तौ भागौ, इति तौ भागौ मन्त्रलक्षणं तु उक्तमस्ति, मन्त्रलक्षणं तु उक्तम् अस्ति, मन्त्रभागात् भिन्नः, मन्त्रभागात् भिन्नः यः भागः वर्तते, यः भागः वर्तते सः ब्राह्मणभागः इति, सः ब्राह्मणभागः इति। एबे ब्राह्मण काहाको कहबा, जेमती मंत्र तुम्हें देखि देखि आसिल, असी लगी त्वांत हो, उत्तम पुरुष क्रियापदांत हो, आमंत्रण हो, प्रयश मंत्र हो, तापरे कौन हो, परिवेदन हो, हाँ तो ये प्रकार एत कथा विचार अच्छी जो से सब ए सब को आम मंत्र कहले एमती भाव ब्राह्मण काहक कह, ब्राह्मण डेफिनेशन कौन पिले तुम पढ़ी, ब्राह्मण डेफिनेशन कौन ସେଇଟା ନୁହେଁ, ବ୍ରାହ୍ମଣର ଡେଫିନେସନ ପଚାରୁଛି ମୁଁ, ତୁମେ ବାଙ୍ଗମୟରେ ପଢ଼ିଛ, ହେତୁ କୁହ ସେ ଶ୍ଳୋକ କୁହ, ତୁମେ ଗୋଟେ କଥାଟେ ପଚାରିଲେ ହଠାତ୍ ତୁମ ପାଟିରୁ ବାହାରିବନି, ଆରେ ବ୍ରାହ୍ମଣର 10ଟା ଲକ୍ଷଣ ଅଛି କଣ କଣ ଭୁଲିଗଲ, ଫୋର୍ଥ ସେମିଷ୍ଟରକୁ ଆସିଲେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ସେମିଷ୍ଟର ପାଠ ଭୁଲି ଯିବା ଦରକାର ନା କଣ କହୁଛ, से श्लोक कहारी मने नहीं, हेतुर निर्वचनम निंदा प्रशंसा संशयो विधि परक्रिया पुरा कल्पः व्यवधारण कल्पना उपमानम दशैते तु विधयः ब्राह्मणस्य तु, कौन एटा कहार मन नहीं ये श्लोक, हाँ ना नहीं पाठ दरकार नहीं, खाली फोर्थ सेमिस्टर देदेबा दरकार, देदेले सरला, ଚାତୁର୍ମାସ୍ୟେଷୁ ଇଦମ୍ ଆମ୍ନା ଆୟତି, ଚାତୁର୍ମାସ ଜାଗରେ ଏହା ପାଠ କରାଯାଉ, ଚାତୁର୍ମାସ ଯାକ କୋଉ କୋଉ ଯଜ୍ଞ ଅଛି, ଚାତୁର୍ମାସରେ ଚାରିଟା ପର୍ବ କଣ ଚାତୁର୍ମାସ୍ୟର, ଆଗେ ଶାକମେଧ ତାପରେ ସୁନାସିରିୟ, କ୍ରମ ଭୁଲ ହବନି, ଅନୁଷ୍ଠାନର ସମୟକୁ ନେଇକି ସେଗୁଡାକ ନାମକରଣ କରାହେଇଛି। ଆଚ୍ଛା, ଚାତୁର୍ମାସ୍ୟେଷୁ ଇଦମ୍ ଆମ୍ନା ଆୟତି ନାମ ପଠ୍ୟତେ, एतत् संगृह्यते, एतत् ब्राह्मणानि एव पञ्चविंशति, चतुर्मास जागरे वाक्य पढ़ा है इसे छठी जन्ते अहिर बुद्धनीय, हाँ इदा अहिर बुद्धनी अहिर कौन मंत्र, छठी मंत्र शब्द पढ़ा है इसे ना से वाक्य रे,
अहिर्बुद्धनीय मंत्रं मे गोपाय सेटी मंत्र शब्द पढ़ा हैछि सेमिते एटी ब्राह्मण शब्द कोटे पढ़ा हैछि एतद् ब्राह्मणानि एव पञ्चहविंशि तामने ब्राह्मण एवं मंत्रकर प्रमाण निजे संहिता एवं निजे से ब्राह्मणर वाक्य एहा तैतरीय ब्राह्मणर वाक्य तैतरीय ब्राह्मण निजे कहुछि ब्राह्मणानि बोली तामने बुझा पड़ुछि जे ब्राह्मण ग्रंथ अछि ब्राह्मण वाक्य रहिछि एतद् ब्राह्मणानि एव पञ्चहविंशि एहाकु आमे ब्राह्मण बोली कहिबा जे पञ्चहविजुक्त भाग कथा जे वर्णना करुछि हैला तो इति इति ब्राह्मणस्य लक्षणं नास्ति पूर्वपक्षी कहिले तो एठी जो ब्राह्मण शब्द प्राठ करा जायछि आरो लक्षण नाही पूर्वपक्षी युक्ति करिवे ब्राह्मण लक्षण नाही काहे कि कुतः न वेद भागं भागानां यत् यत्तान अवधारणेन ब्राह्मण भागेषु अन्य भागेषु च लक्षणस्य व्याप्ति अतिव्याप्त योहो शोधयितुम अशक्यत्वात् से कहुची वेद वेद भेद भागाना वेद भागर यत्ता यत्ता कहले सीमा मर्यादा सीमा अनवधारणेन एहा धारण करू नहि कुवटे कुवटे जाउची माने वेदर जो मंत्र भाग अछि वेद भागर माने कोटि केतिकी पर्यंत ब्राह्मण केतिकी पर्यंत तुम्हारा मंत्र ए कथा पै सीमा निर्धारण वेदर किछि नहि से कथा कहउचंती तो ब्राह्मण भागेशु अन्य भागेशु च तेणु मंत्र बोले तुम्हें जहाँ कह सीटा ब्राह्मण को पलि जा ब्राह्मण रिच्छे मंत्र को आसूची तो ये जो मिश्रण रही पूर्वपक्षी मान जुक्ति प्रकृति से नुहे ब्राह्मण भागेशु अन्य भागेशु च अन्य भाग कहार अर्थ अरण्य कार्ड भी जाऊँच तो लक्षण से अव्याप्ति अतिव्याप्ति वाक्य यो कारण तुम्हें देख किसी जगह अर्थवाद आम अरण्यक भी आसी उदाहरण अच्छी आम पढ़ला बेले देखी तेनाली जो व्याप्ति अतिव्याप्ति दोष होउछि जो कि मंत्र मंत्र कहुना जमती पूर्व गोटे देख ल जो कौन बसंताय कपिंजलान आलभत आलभेत तो सेठी मंत्र हवा कथा से मंत्र भी संहितार वाक्य तो तुम्हें कह चना से मंत्र नुह तो ब्राह्मण से ब्राह्मण बोली कह तो ये भाया से कहते आलभेत कहना विधिवाक्य हो जाएँ कहते ब्राह्मण भाग भाया ब्राह्मण भाग बोली ग्रहण करा तो ये सेमती के से कहते ब्राह्मण भाग निर्दिष्ट करते मंत्र भाग निर्दिष्ट करते सब कथार निर्धारण अभाव अव्याप्ति अतिव्याप्ति दोष आपत्ति हेतु यह संशोधन करवा असंभव होती पूर्वोक्त मंत्र भाग एक तुम्हें जो मंत्र बोली जैसे कह डेफिनेशन देती ही केवल ठीक ये ब्राह्मण फ्राह्मण गुड़ा किसी ठीक नुहे बुझिपार एक पूर्वपक्षी मैंने युक्ति करुंच भागांतराणी न कानिचित पूर्व उदाहर्त संगृहीता भागांतराणी च कानिचित च च कानिचित किंतु सिद्धांत पक्षी मैंने सांगे से कहे ना अन्य भाग को भागंतराणी नाम ब्राह्मणानी को कानिचित पूर्व ही उदाहरत संग्रहिता ब्राह्मण को देखापी संग्रह कराई कहा जमी से कहल असी अंत त्वा अंत आमंत्रण निमंत्रण हाँ प्रैष मंत्र हाँ यो कथा सब कहीकि मंत्र बोली कहल एटी से ब्राह्मण अच्छी ब्राह्मण मध्य दसटा बिंदु अच्छी कण कण हे तोर निर्वाचन ये लिखाही पढ़े तुम फास्ट इयर कि तुम पार्टी बाहर लानी श्लोकटा हे तोर निर्वचन निंदा प्रशंसा संशय विधि परक्रिया पुरा कल्पो व्यवधारण कल्पना उपमान दशे तो विधय ब्राह्मण से तो है तो हे तोर निर्वचन निंदा तेना देखा ब्राह्मण लक्षण मंत्र लक्षण पे देखिकी आसल ब्राह्मण लक्षण लेख ब्राह्मण लक्षण पूर्व पक्षी जुक्ति कौन से कथा कहीकि कह लक्षण ब्राह्मण लक्षण ये श्लोकटा लिखे हेतुर निर्वचन निंदा लिखि सारिकी गोटी गोटी करापुर कह हेतुर तुम बही रे अच्छे ना ना ये कथा अरे अच्छे कि ना बही रे तुम हाँ पटर कहीं वचन बाहर वचनम हेतुर निर्वचन से श्लोक को पूरा कर तापरे लेख हेतु कह कहते नंबर वन हेतु क्या कहते उदाहरण देले से हेतु हूँ तेन ही अन्न क्रियते शतपथ ब्राह्मण वाक्य तेन ही अन्न क्रियते तेन हवीर्निरूप्य तस्य हवीर्निरूप्यते एमती लंबा वाक्य गोटे अच्छी तेन ह्यन्यम हि अन्न कुरुते संधि विच्छेद कर तेन ही अन्न अन्नम क्रियते तेन ही अन्नम क्रियते शतपथ ब्राह्मण वाक्य तुम लिखुनी शतपथ ब्राह्मण तुम लिख
एटा हेतुर उदाहरण गला तापरे निर्वचन तदधन दधित्व कहा जाए नी बहुत कहा जाए ब्राह्मण वाक्य भर्ती है तदधन दधित्व तत्ष्टुप त्रिष्टुप हाँ ऐसा कथा बहुत कथा बहुत वाक्य ये भाई अच्छी हाँ तत् रुद्रस्य रुद्रत्व जत् अरोदित तत् रुद्रस्य रुद्रत्व हाँ एमती बहुत वाक्य रही निर्वचन वेदरे कह जाए तत् दधन दधन ता ही दहीर दहित्व वाक्यटा पूर्व निश्चय कहुई खाली उदाहरण एक कथा दिगला जो आसी से कथा कह संहितार लाइन मिथ्या वै माँ चाहा निंदा कराला जहाँ अप्रशस्त तार निंदा जहाँ प्रशस्त तार प्रशंसा ब्राह्मण वाक्य मानक देखा जाए ब्राह्मण भाग में देखा जाए अमेध्या वै माँ चाहा मस मान कण रहे पवित्र अमेध्य कहले अपवित्र यज्ञ बीरी व्यवहार हुए ना अमेध्या वे मासाह से कहगला निंदार उदाहरण है निंदा अमेध्या वे आशाह तुम्हें पूरा कर मंत्र नंबर पकईके अमेध्या वै माँ चाहा तापरे प्रशंसा हाँ प्रशंसा कर जहाँ प्रशस्त तार स्तुति करें प्रशंसा बोली कही था प्रशंसा कौन वायुर्वेखे पिष्टा देवता नहीं प्रशंसा वायु सेन भागधेन शीघ्र जाग फलम ददाति प्रशंसा वायुर्वे केपिष्ठा देवता केपिष्ठा आयुर्वेद केपिष्ठा देवता एक कथा को प्रशंसा वाक्य परक वाक्य संशय संशय संदेह हवा ता भी ब्राह्मण वाक्य तो ब्राह्मण जिते कहला निंदा प्रशंसा संशय विधि ही तो एक कथा कहि तो संशय हेला तद्विचिकित्सत स विचिकित्स जुहवानी माँ हैषम इति संशय तद्विचिकित्सम ये जो कथा कहगला तस्य विचिकित्सम बोली जो कहगला तार अर्थ मो विचिकित्सा माने संशय है तद तद बी अचिकित्सक है सन्धि हम व्यचिकित्सत हम बी अचिकित्सत है व्यचिकित्सत हम तत् व्यचिकित्सत सत सत जुहवाणी माँ हसा ऐसा हम मु हवन करी ना हवन करी ना ए विषय संशय जात हो तेनालीराम संशयर उदाहरण संशय एगुरा सब मीमांसार विषय वस्तु जेब कि ब्राह्मणर कथा बोली कहुई बुझेगा तद मु तुमको संधि विच्छेद करके कहि बी हाँ बी उपसर्ग लगी अचिकित्सक चिकित्सा मान श्रोत करतुम इच्छा चिकित्सत बी चिकित्सत जुहवाणी हाँ जुहवाणी मान पठानी मु पढ़वी कि पठानी माँ ना नुहे हौशाहम है प्रकार तुम्हें नंबर पकेब एटा संशयर उदाहरण तापर संशय भी है मैंने ब्राह्मण विषय वस्तु कौन आम से कथा देखुचे पे जमी मंत्र मंत्र क्या कहवा तेना ब्राह्मण क्या कहवा यही सब भितर जे गोटे थी कौन से वाक्य ब्राह्मण वाक्य कहवा सेमती पूर्व आलोचित विषय मान भितर जहाँ गोटे किसी थोड़े आम जी अच्छी आम मंत्र कहवा यजमान सम्मित औदुम्बरी भवती विधि
विधि बोली जानी विधि कहती जहाँ आम नियम करुचे यज्ञ करने विधि बोली कहती जजमान सम्मितम औदुम्बरी भवती जजमान मुंड सहित मो उच्चता सहित सामान हम औदुम्बरी शाखा गोटे दंड धरिकिना बसती जजमान यज्ञ जजमान उच्चता जैसे उदुम्बर शाखार उच्चता हम इटा हूँ विधि जजमान सम्मितम सम्मितम औदुम्बरी औदुम्बरी भवती है ना उदुम्बर टा जजमान मुंड भाया मुंड होना मो उच्चता सदृश उच्चता हो संगीत कहटा हूँ तुम विधि विधि पर कौन हम परकृति ही परकृति ही मानने परपाई कर परकृति से कहते ना परकृति परकृति शब्द अर्थ हूँ निजपाय जहाँ निजपाई ना अन्य कार्यपाई परकृति रे कहुछि अन्य निमित्त जहाँ करुछ सेटा होछि परकृति परकृति पराकल्प मु तुमको कहितिलि ना परकृति हला आमे दि जणक भितरे कथा वार्ता चलछि आमे ताको गोटे प्रसंग रे आमे ताको कहुछि जे परक्रिया बोली कहिछि आ पुराकल्प कहिले तुमे कहिछि दुई जण कथा हेइछन्ते से कथाटाको आमे कथा होछि जे हां से ताको सेइ भलिया कहिला एटा होछि पुराकल्प ए कथा आमर ब्राह्मण पढ़ला बेले पढ़ी थी तो जजमान सम्मित माषान मह्यम पचंती मो निमित्त से मस को रांधुची मस को रांधिया मानने बिरी रांधुचे मोपाई से बिरी रांधुची मासान एव माषान एव मह्यम पचंती अंपाई करुची परपाई करुची से परकृति ही बोली है मह्यम पचंती से माने मो पाई बिरी रांधुचंती तेणु एटा परपाई हबारु एहा परकृति बोली एटा परकृति लेखिबाकु बोली गले पिले लेखि दियो सेठी परकृति ही आगे आगे लेखिबो तापरे उदाहरणटा लेखिबो परकृति ही तापरे परकृति परे पुणी कोन विषय रहिछि ब्राह्मणर पुराकल्प हो एठी अलगा प्रकार उदाहरण दिया तबे बहिरो एटा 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 ही प्रकृष्ट उदाहरण पुराकल्प पुरा ब्राह्मणाः अभ्यैषु अभ्यैषु भय डरी गले पुरा काल रे ब्राह्मण माने डरी गले कोन गोटे वर्णना हेछि विषय वस्तु बा उपाख्यान तेणु से कथा रे शेष को वाक्य कहुछि पुरा पुरा काल रे ब्राह्मण माने डरी गले माने पुराणा कथा को अत्यंत पुरातन कथार व्याख्यान को पुराकल्प बोली कहुछै बोली एठी अर्थ करा जाउछि पुरा ब्राह्मणाः एटे पुंगलिंग बहुवचन अच्छे माने ये कौन व्यक्ति विशेष को बुझौती ग्रंथवाचक हेले क्लीबलिंग हम ब्राह्मणाः अभ्येषु डरी गले ब्राह्मण माने पुराकल्पर उदाहरण है कौन कहले तो जावतो अश्वान प्रतिगृहणीयात तावतो वरुणा वारुणान चतुष्कपाला निर्बपेत मु क्लास परे कथा हे देखुची हाँ तापरे एठी से कहउचंती जे पूरा एठी आ गोटे कथा जावतो अश्वान प्रतिगृहणीयात आर अर्थ होची जेतिके परिमाणर घोड़ा को तुम्हें ग्रहण कर प्रतिग्रह प्रतिग्रह नाम ग्रहण दान मान देदेबा प्रतिग्रह मान पाइबा प्रतिग्रह कर हाँ से वरुण देवता चतुष्कपा करके जग कर बोली से कहते मैंने जैसे घोड़ा तुम्हें प्रतिग्रह करनाब कौन सी क्षत्रिय मानक यज्ञ संपर्क एक कथा कहुई तो जैसे परिमाण में घोड़ा तुम्हें प्रतिग्रह अंठ नहीं आसको परिमाण तो मानने चतुष्कपा पुरडास मैंने गोटे पुरडास पाक करने को चार्टा कपाल थोब तेनाली जिते घोड़ा आनी थे चार चार्टा कपाल थोकि से पुरडास वरुण का यज्ञ कर तेणु एटा ता मानने कंडीशनाल जोटा से कहुची विशेष अवधारण कल्पना तेना अवधारण कल्पना मानने जी ए प्रकार वाक्य जो अच्छी आम पूरा अवधारण कल्पना कह तेनाली लिखा से तो अवधारण कल्पना अवधारण अवधारण कल्पना अवधारण कल्पनार उदाहरण है जावतः अश्वान जावतः अश्वान प्रतिगृहणीयात प्रतिगृहणीयात जावतः अश्वान प्रतिगृहणीयात तावतः
वरुणसंबंधी वारुणान चतुष्कपालान चरी चारि कपाल विशिष्ट चतुष्कपालान चतुष्कपाल निर्वपेत। ଏଇଟା ହେଉଛି ଅବଧାରଣ ଏବଂ ଅନ୍ୟତ୍ ଅପି ଉଦାହରଜମ୍ ଏଇଭଳି ଆହୁରି ଉଦାହରଣ ମଧ୍ୟ ଦିଆଯାଇପାରେ ହେଲା ଏ କଥାକୁ। ତାମାନେ ବ୍ରାହ୍ମଣ କହିଲେ ଏଇ କଥାମାନଙ୍କୁ ନେଇକି ଯେଉଁ ଯେଉଁ ବାକ୍ୟ ମାନେ ଗୋଟେ ବାକ୍ୟରେ ତମେ ଆଇଧର ଅର୍ ମାନେ ପୁରା କଳ୍ପ ଯୋଉଠି ଥିବ ସେ ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ, ବିଧି ଯୋଉଠି ଥିବ ସେ ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ, ସଂଶୟ ଯୋଉଠି ହେଲା ସେ ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ ହେଲା, ପ୍ରଶଂସା ଯୋଉଠି ହେଲା ସେ ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ, ନିନ୍ଦା କରାଗଲା ଯୋଉଠି ତା ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ, ବିନିଯୋଗ କୁହାଗଲା ତା ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ, ସେମିତି ଯେମିତି ପୂର୍ବଟାରେ ହେଇଥିଲା। ଅସି ଯୋଉଠି ଅଛି ସେ ବି ମନ୍ତ୍ର, ତ୍ୱା ଯୋଉଠି ଅଛି ସେ ବି ମନ୍ତ୍ର, ପ୍ରେଷ ବାକ୍ୟ ଯୋଉଠି ପଢା ହେଲା ସେ ବି ମନ୍ତ୍ର, ଯେମିତି ହେଲା ସେମିତି ଏଠି ମଧ୍ୟ ଏମାନେ ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରଭୁ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାକ୍ୟ। ବ୍ରାହ୍ମଣ କେମିତି ଚିହ୍ନିବ ବ୍ରାହ୍ମଣ ବାକ୍ୟକୁ ଏବଂ ମନ୍ତ୍ରକୁ କେମିତି ଚିହ୍ନିବ ସେଇ କଥାକୁ ପ୍ରକୃତରେ ପିଲାମାନେ ଏଠି କୁହାଯାଇଛି। ନ ଚ हेत्वादीनाम अन्यतमं ब्राह्मणम् इति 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 लक्षणम् ब्राह्मणम् इति लक्षणम् मंत्रेषु अपि हेत्वादि सद्भावात्। ए पोर्शनटा पे काली के पढ़ के मु सारि देबी, एटा गोटे लंबा प्रसंग अछि, एटा पण टिके टाइम लागिबो। तो एठी से कहउछन्ति न च हेत्वादीनाम अन्यतमं ब्राह्मणम् हेतु इति आदिनाम, हेतु कहिले आरंभ होइ छि हेतुरु, हेतु निर्वचन निंदा प्रशंसा संशय विधि इत्यादीनाम अन्यतमं, आ भितर अन्यतम जे कोनोसी गोटे थिले खाली ब्राह्मण हबो से कथा नुहे। मंत्रीषु अपि हेत्वादि सद्भावात, मंत्रमानकर मध्य तुमर ये हेतु निर्वचन निंदा प्रशंसा इत्यादि देखिबाकु मिलुचि। एबे पुणी गोटे गोटे करके मंत्र एतक ब्राह्मणर उदाहरण देले, तो मंत्र रे केमिति हेतु केमिति निर्वचन केमिति निंदा केमिति प्रशंसा केमिति संशय केमिति विधि केमिति प्रक्रिया केमिति पूरा कल्प केमिति व्यवधारण कल्पना अछि, पुणी गोटे गोटे करके ताको उदाहरण करके ना बे देखैबे। तणे तणेटे अतिव्याप्ति दोष हेला तुम्हें ब्राह्मण कहुच ये कि ए माने ब्राह्मण देख ला बेलू ये सब कथा तुम मंत्र भी देखा जाए तुम अतिव्याप्ति दोष हेला से मंत्र तो मंत्र होकर रहा मंत्र कहीं ब्राह्मण डेफिनेशन भितर को अंतर्गत हम मानते ब्राह्मण से जहाँ घटित हो डेफिनेशन संज्ञा तो मंत्र में कहीं से कथा प्रतिफलित हो मंत्र में कहीं से सब कथा देखा जाए तेना अतिव्याप्ति दोष यहाँ पुणे पूर्वपक्षी यहाँ को माड़ बसवे है पूर्वपक्ष पुणी जुक्ति करेंगे ना तुम ठीक कहुन है तेणु मैंने जी पूर्वपक्ष जी सिद्धांत पक्ष ସେତିକି ଅଧ୍ୟୟନ ସେମାନେ କରିଛନ୍ତି, ଯେଉଁଥିପାଇଁକା ଏ ପ୍ରକାର ଉଦାହରଣ ମାନ ଦେଇକି ପରସ୍ପରର ଉକ୍ତି ପ୍ରତ୍ୟୁକ୍ତି କରିବାକୁ ସମର୍ଥ ହେଇପାରୁଛନ୍ତି। ଏମିତି ହେଇ ହେଇକା ପିଲା ଆଗକୁ ଯିବ, ଶେଷରେ କହା ହବ ନାଇଁ ନାଇଁ ଉଭୟ ମନ୍ତ୍ର ବି ବ୍ରାହ୍ମଣ ବି। ଏଇଟା ଆସନ୍ତାକାଲିର କ୍ଲାସ୍ରେ ସାରିଦେଲେ ଆମର ଏଇଟା ଗୋଟେ ବଡ଼ ପ୍ରସଙ୍ଗ ସରିବ। ତାପରେ ମନ୍ତ୍ରର ଡେଫିନେସନ୍ ରୁକ୍ କାହାକୁ କହନ୍ତି, ଯଜୁ କାହାକୁ କହନ୍ତି, ସାମ କାହାକୁ କହନ୍ତି, ତ ମନ୍ତ୍ର ଡେଫିନେସନ୍ ତା ପରକୁ ଆମେ ପଢ଼ିବା ହେଲା। ଆଜି ସେତିକି ଥାଉ।